सत श्री अकाल दोस्तों, मेरे चैनल में ਤੁਹਾਡਾ स्वागत है। दोस्तों सर्दी का मौसम है तो सर्दी के मौसम में खांसी जुकाम लगना एक आम जिहा बीमारी है। दोस्तों खांसी तो किवें बचिया जाए। खांसी होने नाल इंसान का गला सुक जाता है तो उल्टी वांग भी महसूस होता है। अगर खांसी ज़्यादा देर तक आती रहे तो ये होर भी मुश्किल पैदा होंदियां ने ते होर बीमारियां लगन का भी डर होंदा है। ज़्यादा खांसी आने नाल इंसान तो गल करना भी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि बार बार उत्थू आना, गल में खुरकरी होनी ते बार बार खांसी आने नाल हर किसी नूं बहुत मुश्किल आती है। लगातार खांसी आने नाल जां ज़्यादा देर तक खांसी आने नाल टीबी का नुक्स होने का भी डर होंदा है, क्योंकि फेफड़े सुंगड़ जाते हैं तो फेफड़ियां विच बलगम पैदा हो जाती है। आओ तुहानूं दसदे हां कि खांसी का एक देसी नुस्खे नाल इलाज किया जा सकता है। ये देसी नुस्खे नाल एक दिन दे विच खांसी नूं खत्म किया जा सकता है। दोस्तों सब तो पहला एक चिमचा हल्दी ते एक चिमचा शहद का, इन्हां दोवां चीज़ां नूं चंगी तरह मिक्स कर लो। इन्हां दोवां चीज़ां नूं मिक्स करन तो बाद सवेरे ते शाम दो टाइम इन्हां नूं खाओ। तुहाडी खांसी जो सदियां पुरानी खांसी है वह भी ठीक हो जाएगी ते जो नॉर्मल खांसी है वह भी ठीक हो जाएगी। ये नुस्खे नाल तुहाडी खांसी एक दिन दे विच ठीक हो जाएगी। तुहानूं कोई भी मैडिसिन खाने की लोड़ नहीं पैगी, तुहानूं कोई भी दवाई खाने की लोड़ नहीं पैगी, क्योंकि ये तरीका 100% एरोवैदिक है ते इहदे नाल हज़ारां लोकां दी खांसी, नज़ला, जुकाम ठीक हो चुका है। ये नुस्खा 100% काम करता है। अगर तुहानूं मेरी वीडियो वधिया लगे तो चैनल नूं सबसक्राइब कर लिओ ते बैल आइकन का बटन दबा दिओ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੀਆਂ ਹੋਰ ਨਵੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਸੀ ਨੁਸਖਿਆਂ ਵਾਲੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਰਹੂੰਗਾ। ਉਹਨੇ ਚਿਰ ਵਾਸਤੇ ਧੰਨਵਾਦ ਦੋਸਤੋ।